नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं बोल स्काई। श्री बटुक भैरव जयंती 22 जून के दिन है। भैरव बाबा की आराधना से समस्त पापों से मुक्ति मिलती है। श्री भैरव साक्षात रुद्र हैं। शिव पुराण में उन्हें भगवान शंकर का पूर्ण रूप बताया गया है। बटुक भैरव की उपासना गृहस्थों के लिए सर्वाधिक फलदायी है। राहु व शनि से पीड़ित व्यक्ति को भैरव बाबा की उपासना अवश्य करनी चाहिए। बटुक भैरव के नाम जप मात्र से मनुष्य को कई रोगों से मुक्ति मिलती है। वे संतान को लंबी उम्र प्रदान करते हैं। अगर आप भूत प्रेत बाधा तांत्रिक क्रियाओं से परेशान हैं तो आप शनिवार या मंगलवार कभी भी अपने घर में भैरव पाठ का वाचन कराने से समस्त कष्टों और परेशानियों से मुक्त हो सकते हैं। भगवान बटुक भैरव की महिमा अनेक शास्त्रों में मिलती है। भैरव जहां शिव के गढ़ के रूप में जाने जाते हैं, वहीं वे मां दुर्गा के अनुचारी माने गए हैं। चमेली फूल प्रिय होने के कारण उपासना में इसका विशेष महत्व है। साथ ही बटुक भैरव रात्रि के देवता माने जाते हैं। भैरव बाबा के कोई लौकिक माता पिता नहीं है, अतः इन्हें अवतार माना गया है। उन्हें कलयुग में देवी देवताओं में प्रमुखता प्राप्त है। जो कोई बटुक भैरव की आराधना सच्चे मन से करता है, उसे मृत्यु उपरांत कैलाश धाम की प्राप्ति होती है। भैरवनाथ को आपत्तियों का विनाश करने वाला देवता कहा गया है। गृहस्थों को नियमित काल भैरवाष्टक स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। भैरव को प्रसन्न करने के लिए काले कुत्ते को मीठा भोजन कराना चाहिए। बटुक भैरव को भगवान शिव का बाल रूप माना जाता है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हम जल्द लौटेंगे ऐसे ही वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए बोल स्काई।